मेरा नाम नदीम है सर। आप बताओ कि आपके साथ ये मेरी दीवार गिर गई थी, कुछ सामान था इसमें, वो भी चला गया मेरा। दरवाजे मरवाजे चले गए, साइकिल मोटर था वो चला गया। आपके पास लोग हैं या नहीं है? लोग नहीं है, कोई भी नहीं है ना? कोई भी नहीं है। बस ये आपका सामान है, ठीक। ये आपके बच्चों के लिए कपड़े हैं। दीवार देख रहे हो, सारा नीचे गया, समझ गए। सामान वामान सब कुछ इधर पड़ा हो तो वो सारा गया, पानी सारा बहा के ले गया, और कुछ भी नहीं बचा। आप आगे देख सकते हैं, सारा पानी ले गया। बस ये आपका सामान है। मेहरबानी। आज खल्क़े खुदा किसकी